हमें लगता है मैं वो महंगा पात्र नहीं हूं, मेरा तो कोई इस्तेमाल नहीं है, मेरा कोई आदर नहीं है, मैं निरादर का बर्तन हूं। लेकिन वो क्या कह रहा है? वो कह रहा है जो मिट्टी का बर्तन में बना रहा था, कुम्हार परमेश्वर बर्तन को बना रहा था, लेकिन वो बिगड़ गया, तब उसने उसी का दूसरा बर्तन अपनी समझ के अनुसार बना दिया। कि पॉटर जो है परमेश्वर, कुम्हार, वही बना रहा है आपको। अगर वो बिगड़ भी गया तो वो ठीक कर लेगा। हालेलुया, बोलिए कुम्हार ठीक कर लेगा। बोलिए मेरा परमेश्वर कुम्हार है, वो ठीक कर लेगा।